हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो आज मैं रिव्यू करूंगा एचपी के ब्लूटूथ कीबोर्ड का। मॉडल नंबर है इसका 350। तो गाइस, मैं पहली चीज़ कवर कर दूँ, इसका प्राइस क्या है। तो ये 2000 रुपीज़ का मिलता है अमेज़ॉन में। और जो वाइट वाला वर्जन है वो 100 रुपीज़ लेस है एज़ कम्पेयर टू द ब्लैक वर्जन। बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि वाइट वाला कीबोर्ड मत लो, क्योंकि लाइक डस्ट और मतलब वो काला हो जाएगा कीबोर्ड, राइट। तो और उसमें डस्ट वगैरह लग जाएगी, तो इट इज़ बेटर टू स्पेंड 100 रुपीज़ मोर एंड गेट दी ब्लैक वन। ये है वो कीबोर्ड। तो गाइस, ये जो कीबोर्ड है वो काफ़ी ही छोटा है। मतलब इसके कीबोर्ड के नाम पे और या लिस्टिंग में लिखा है कि इट्स अ वेरी कॉम्पैक्ट कीबोर्ड। और गाइस, अमेज़ॉन में आप रिटर्न नहीं कर सकते हो प्रोडक्ट्स। तो अगर आपने ये कीबोर्ड लिया है और अगर आपके हैंड्स बहुत बड़े हैं, जैसे कि मेरे है एज कंपैरिजन टू दिस कीबोर्ड, सो इट विल बी क्वाइट डिफिकल्ट फॉर यू टू यूज़ दिस कीबोर्ड। जिनके बड़े पाम है उनके लिए ये कीबोर्ड नहीं है। एचपी वाले ये 2 AAA बैटरीज देते हैं विद द बॉक्स, सो विच इज़ अ गुड थिंग। और गाइज, अगर आप कीबोर्ड ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको एक बटन दिया है, तो इसको ऐसे ऑन करना है। तो आप जैसे ही ऑन करोगे तो आपके जो लैपटॉप है या कंप्यूटर है उसमें एक नोटिफिकेशन आ जाएगा टू पेयर दैम। और बहुत फास्ट पेयर होता है एंड आई अपलॉड एचपी फॉर दिस। लाइक इट वाज अ वेरी सीमलेस कनेक्शन। जो कीबोर्ड है इसमें ना स्टैंड नहीं दिया है। तो वर्टिकल एक स्टैंड होता है कीबोर्ड्स में, तो दैट इज़ वेरी गुड, एक्चुअली बेनिफिशियल होता है। तो ये नहीं है वो कीबोर्ड में। और गाइज, इसमें और एक फंक्शन है, जैसे कि अगर आप कैप्स लॉक ऑन करते हो तो यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर्स भी है। ठीक है, मैं ऑन करता हूँ, आप देखना एलईडी इंडिकेटर ऑन होंगे इसके। तो दैट इज़ क्वाइट हैंडी फॉर मी एक्चुअली। ये जो कीबोर्ड है, एच पी वाले क्लेम कर रहे हैं कि इट्स अ स्पिल रेजिस्टेंट। मतलब गलती से अगर आपकी चाय या कॉफ़ी गिर गई इस पे तो इट विल नॉट अफेक्ट द कीबोर्ड, बट आई विल नॉट ट्राई दैट इन दिस वीडियो। और गाइज, इसको 4.2 रेटिंग्स है आउट ऑफ 5 ऑन अमेजोन, सो इट्स क्वाइट गुड। जैसे कि मेरे जो पाम्स है तो it's quite big with big fingers, right? So I find it very difficult to use this keyboard. So guys, this was the review of the HP Bluetooth keyboard, and personally I won't recommend it because it's quite small. And like if you have big hands, so it's not for you. And hope you guys liked the video, and if you like the video, please like, share and subscribe, and see you guys next time. Peace for now.